मादापुर के सिद्दीक नगर के इलाके में बतारीख 19 नवंबर बरोज़ मंगल की शाम 5 मंजिला इमारत के एक जानिब झुक जाने के बाद इलाके में बड़े पैमाने पर खौफ व खरास का माहौल देखा गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही हाइड्रा, GHMC, रेवेन्यू और मुकामी पुलिस के अहलकार मौके पर पहुंच गए। तमाम मकीनों को 5 मंजिला इमारत से बाहिफाजत तरीके से नीचे निकाल लिया गया, जो कि सिद्दीक नगर के इलाके में एक जानिब झुक गई थी। इमारत के झुकाव की इत्तला के साथ ही GHMC के जोनल ऑफिसरान, फायर अमला, डिज़ास्टर रेस्पॉन्स फोर्सेस के अहलकार भी मौके पर पहुंच गए ताकि मकीनों को महफूज तरीके से बाहर निकाल लिया जा सके। हाइड्रा की टीमें भी मौके पर पहुंच गई और ढांचे को मुकम्मल बारीकबीनी से तफ्तीश की गई और कहा गया कि पड़ोसी इमारत के लिए ज़मीन की खुदवाई के लिए काम किए जा रहे हैं, जिसके नतीजे में हो सकता है कि इमारत की बुनियाद मुतासिर हो चुकी है। हाइड्रा कमिश्नर AV रंगनाथ ने कहा कि हम इस ढांचे को चारशंबे की सुबह मुनहदिम कर देंगे। मुलहका इमारत में रहने वाले लोगों को यहां से निकाल लिया गया और इमारत को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई का भी इंतबाह दिया गया। पेश है इस खुसूस में मज़ीद तफसीलात DTV 9 के साथ। मज़ीद ताज़ा तरीन ख़बरों से अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। హలో అన్న అయిపోయింది రికార్డ్ ఆపు 8 నెంబర్ 5